ये देखो बच्चों, यहाँ पर कितने सारे खिलौने गंदे पड़े हैं। और ये देखो बच्चों, ये खिलौने किसने मिट्टी में सान दिए। चलो बच्चों, आज मैं आपको दिखाऊंगा ये खिलौने बिल्कुल क्लीन कर कर। ये देखो बच्चों, ऐसे खिलौने जाएंगे और इस पानी में गिर जाएंगे। फिर बच्चों ये खिलौने बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। चलो बच्चों, पहले है इस डंपर की। चलो डंपर, वाह बच्चों, ये देखो कितना प्यारा डंपर लिख रहा। चलो चलो बच्चों, घर तो अभी और भी खिलौने करते हैं। ये देखो बच्चों, अब खिलौने की बारी है औरों की। ये देखो बच्चों, ये आ चुका है ट्रैक्टर। चलो गट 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 गट। वाह बच्चों, ये देखो, ये तो जॉन डियर ट्रैक्टर है। मगर बच्चों कितना क्लीन हो चुका है। चलो इसे भी यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। चलो चलो, अभी तो और खिलौनों की बारी है। ये देखो बच्चों, चलो शुम। ये देखो बच्चों, ये देखो कितने प्यारे प्यारे खिलौने हो गए। वाह, लगता है बच्चों ये पानी तो जादू ही है। चलो बच्चों, अब बारी है हेलीकॉप्टर की। चलो हेलीकॉप्टर, डुशुम डुशुम। ये देखो बच्चों, ये देखो कितना प्यारा हेलीकॉप्टर लिख रहा। बच्चों बच्चों, ये हेलीकॉप्टर तो पुलिस का है। चलो बच्चों, इस हेलीकॉप्टर को यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों, अभी बारी है इस खरगोश की। ये देखो बच्चों, ये कितना कीचड़ में सन रहा है। चलो शुम। ये देखो बच्चों, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है इस पानी में। लगता बच्चों ये पानी तो जादू ही पानी है। चलो बच्चों, इसे यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों, अब बारी है इस डंपर की। वाओ, ये देखो बच्चों, ये डंपर उछलता भी है। ये देखो, चलो ट्रक गाड़ी शुम। ये देखो बच्चों, ये देखो कितना प्यारा प्यारा डंपर निकल रहे हैं। और ये देखो बच्चों, ये कितना क्लीन हो चुका है। चलो बच्चों, इसे यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों, कितने सारे खिलौने क्लीन हो चुके हैं। चलो बच्चों, चलो बच्चों, अब देखो बच्चों, अब इनकी जंगली जानवरों की बारी है। ये देखो बच्चों, कितने कीचड़ में हो गए। चलो शुम। वाओ, कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। चलो बच्चों, इन्हें यहाँ पर डाल देते हैं। देखो बच्चों, ये भी क्लीन हो चुके हैं। ये देखो बच्चों, ये देखो, ये कितनी प्यारी कार है। इसकी खिड़की खुलती है। चलो कार, टुक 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 शुम। वाओ, ये देखो बच्चों, ये कितनी क्लीन हो चुकी है। चलो बच्चों, इस ट्रैक्टर के ऊपर खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों, अब बारी टैक्सी। चलो टुक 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 शुम। वाओ, ये देखो बच्चों, कितनी प्यारी टैक्सी है। चलो बच्चों, अब बारी है इस जेसीबी की। ढूंढ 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 शुम। ये देखो बच्चों, ये देखो, जेसीबी बिल्कुल क्लीन हो चुकी है। वाओ, चलो बच्चों, जेसीबी को वहां पर खड़ा कर देते हैं। और ये देखो बच्चों, यहाँ पर कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं। चलो ऑटो रिक्शा, ढूंढ शुम। वाह, कितना प्यारा लिख रहा बच्चों। ये देखो कितना प्यारा ऑटो है। चलो बच्चों, इस ऑटो को यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। अब देखो बच्चों, देखो अब ये बच्चों है हल्क। हल्क भाई, चलो तुम भी नहा लो। ये देखो बच्चों, हल्क भी कितना कीचड़ में सन रहा था। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। वाह, चलो हल्क, आप ट्रैक्टर पे खड़े हो जाओ। ये देखो बच्चों, अब ये आ चुकी ट्रेन। हम्म,
वाह कितना प्यारा है ये तो बच्चों, वाह वाह। चलो बच्चों इसे भी खड़ी कर देते हैं। ये देखो बच्चों बारी है इस ऑटो की, ढूं शूं। वाह ये देखो कितना प्यारा लिख रहा है ऑटो बच्चों। चलो बच्चों इसे यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों हमने ये ऑटो यहाँ पर खड़ा कर दिया। चलो ये देखो बच्चों ये बारी है इस हाथी की, चलो हाथी ढूं शूं। बच्चों इसके साथ तो हाथी भी आया है। ये देखो बच्चों ट्रैक्टर तो क्लीन हो गया, वाह। चलो इस ट्रैक्टर को यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। और ये देखो बच्चों हाथी ये रहा। चलो बच्चों कोई बात नहीं, अब लाते हैं हम चिंटू को। ये देखो बच्चों चिंटू कितना गंदा हो रहा है। वाह बच्चों चिंटू कितना क्लीन हो चुका। चलो चिंटू यहाँ पर बैठ जाओ। ये देखो बच्चों कितने सारे खिलौने थे, हमने सब क्लीन कर दिए। चलो बच्चों वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए बाय बाय।